तो दोस्तों कल रात मैं अपने न्यू रिंग नेक पेट्स घर ले आया था और अभी दोपहर की 1 बज रही है। धूप काफी अच्छी निकली हुई थी जिसकी वजह से मैंने इन दोनों को उठाकर धूप में ही रख दिया। और अब दोस्तों आप सबने हमारे न्यू पेट्स का नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी बताना है ताकि 1-2 दिनों तक मैं अपने पेट्स का प्यारा सा नाम रख सकूं। खैर दोस्तों आप लोगों के कमेंट करते करते तब तक मैं इनको नई डाइट और साफ पानी दे देता हूँ। और फिर लास्ट में मैं इनको ग्रीन चिली दे देता हूँ क्योंकि ग्रीन चिली मियां मिठू तोते की फेवरेट होती है। खैर एनीवेज वीडियो पसंद है तो हमारे प्यारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी करिएगा। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज।